क्या आपको पता है ये जो ट्रैक्टर के टायर के डिजाइन देख रहे हैं ये सिर्फ डिजाइन नहीं है। अगर ये ग्रिप ना हो तो हमारा ट्रैक्टर वहीं पे गोल गोल घूमता रहेगा। अब सोचो जब ट्रैक्टर पे भारी एप्लीमेंट या ट्रॉली लदा हो तो वो आगे कैसे बढ़ता है। इसी ग्रिप की वजह से टायर की बनावट मिट्टी के अंदर जाती है और मिट्टी को कस के पकड़ लेती है। अगर ये ना हो इंजन की सारी ताकत बेकार है। समझो जैसे ट्रैक्टर की पावर दुगनी हो गई बस एक सही डिजाइन की वजह से। दिस इज साइंस। अगर आपको खेती के पीछे की साइंस जाननी है तो हमें जरूर फॉलो करके जाना।